સતત માર્ગદર્શન અમને આ ચૂંટણીમાં મળતું રહે છે એવા ડોક્ટર અરવિંદજી જૈનજીને હું વિનંતી કરું કે આવતીકાલ અને બધા કાર્યક્રમોના સંદર્ભમાં આપ સૌને માહિતી આપે. ડોક્ટર અરવિંદજી, જૈસા કે સારા દેશ જાન રહા હૈ, ગુજરાત કે ચુનાવ કા બિગલ બજ ચુકા હૈ ઓર સબ તરફ સે તૈયારીયાં શરૂ હુઈ હૈં, લેકિન ચુનાવ ચુનાવ કી સ્પિરિટ મેં ચુનાવ લોકતંત્ર કા ઉત્સવ ભી હૈ ઓર ચુનૌતી ભી હૈ ઓર અવસર ભી હૈ. હમ તીનો તરહ સે ઇસ ચુનાવ કો લેકર ઇસ ચુનાવ મેં આગે બઢ રહે હૈં, લેકિન જૈસા કે સબકો ધ્યાન મેં આ રહા હૈ, સામને કી તરફ સે કહીં ખલબલાટ હૈ ઉસકા સબસે બડા પ્રમાણ હૈ કે ઝૂઠે આંકડો કો લેકર જનતા કો બરગલાને કી કોશિશ હો રહી હૈ. જો બાત સારે દેશ ને પહેલે નકાર દી, ઉન બાતો કો યહાં ઇસ ચુનાવ મેં જિસકા સંદર્ભ નહીં હૈ ઉનકો લેકર કહીં ના કહીં જાતિવાદ ભડક જાય, ઇસ તરહ કી કોશિશ હો રહી હૈ. પહેલે જો સવાલ પૂછે ગયે ઉનકે જવાબ નહીં દિયે જા રહે, ઉન્હોને ઉનકી પાર્ટી ને બરસો તક દેશ મેં રાજ કિયા ઓર આજ વ્યવસ્થાઓ કે લીએ અગર વો સવાલ ઉઠાતે હૈ તો પૂછા જાના ચાહીએ કે 95 સે પહેલે કા ગુજરાત ઓર આજ કે ગુજરાત મેં કિતના ધરતી ઓર આસમાન કા અંતર હૈ. યે બાત જનતા ભી જવાબ દે રહી હૈ. આપ સબ લોગ સુધીજન સભી પત્રકાર બંધુ ઇસ બાત કો સમજતે હૈ, યે બાત ઉનકે સામને ઉઠાઈ જાની ચાહીએ. આજ મુજે આપકે સામને કલ 26 તારીખ કો રવિવાર કો હમને એક કાર્યક્રમ, ક્યોંકિ ઇસ દેશ મેં પહેલી બાર શાયદ દેશ કે પ્રધાનમંત્રી હર આખરી રવિવાર કો દેશ કે સાથ અપની મન કી બાત સાઝા કરતે હૈ. ઇસ અવસર કો હમ લોગો ને ગુજરાત મેં પ્રધાનમંત્રી કે મન કી બાત ચાય કે સાથ એસે કરકે હમ પાર્ટી કે કાર્યકર્તા ઉનકી બાત સામૂહિક રૂપ સે હર વિધાનસભા મેં કોઈ ના કોઈ કેન્દ્ર કે પ્રદેશ કે બડે નેતા જાયેંગે ઓર હર બૂથ પર ઇસ તરહ કા કાર્યક્રમ હો ઇસકી હમને રચના કી હૈ, વો મેં આપકે સાથ સાઝા કરતા હું. શ્રી અમિતભાઈ શાહ દરિયાપુર મેં કર્ણાવતી મહાનગર મેં દરિયાપુર વિધાનસભા મેં તંબુ ચોકી કે પાસ ઉસ બૂથ પર અમિતભાઈ શાહ રહેંગે. શ્રી અરુણ જેટલી મન કી બાત કા સમય તો નિશ્ચિત હૈ 11 સે 11:30 ઓર 11:30 સે 12 એસે કરકે દો સમય રહેતે હૈ, તો વો ઉસી સમય કે તહેત ક્યોંકિ હમ ઉસ કાર્યક્રમ કે આયોજક નહીં હૈ, વો કાર્યક્રમ હોતા હૈ હમ ઉસ કાર્યક્રમ મેં સામૂહિક રૂપ સે 182 વિધાનસભા મેં અપને કોઈ ના કોઈ વરિષ્ઠ કાર્યકર્તા વહાં રહે ઇસકી હમને વ્યવસ્થા કી હૈ. જો ગુજરાત મેં 50,128 બૂથ હૈ, કોશિશ પાર્ટી કી હૈ કે હર બૂથ પર એસા એક કાર્યક્રમ હો, જિસકે તહેત જૈસે મેને બતાયા પાર્ટી કે માન્ય રાષ્ટ્રીય અધ્યક્ષ અમિતભાઈ શાહ દરિયાપુર મેં રહેને વાલે હૈ, શ્રી અરુણ જેટલીજી વિશદ પેટ્રોલ પંપ કે પાસ સાબરમતી મેં રહેને વાલે હૈ, શ્રી રામલાલજી જો હમારે સંગઠન મહામંત્રી હૈ એલિસ બ્રિજ મેં હૈ, શ્રી વી સતીશજી જો સહ મહામંત્રી સંગઠન હૈ વો અસરવા મેં હૈ, અમિતભાઈ શાહ દરિયાપુર મેં તંબુ ચોકી કે પાસ, શ્રી અરુણ જેટલી સાબરમતી મેં, શ્રી રામલાલજી એલિસ બ્રિજ મેં, શ્રી વી સતીશજી અસરવા મેં, શ્રી ભૂપેન્દ્ર યાદવ જો અમારી પાર્ટી કે રાષ્ટ્રીય મહામંત્રી ઓર ગુજરાત કે પ્રભારી હૈ દાની લિમડા મેં, અનિલ જૈન ગાંધીનગર, શ્રી જીતુભાઈ વઘાની ભાવનગર વેસ્ટ મેં, શ્રી વિજયભાઈ રૂપાણી મોરવા હદફ મેં પંચમહેલ ડિસ્ટ્રિક્ટ મેં મોરવા હડફ, શ્રી
नितिन भाई पटेल मेहसाना में, श्री भीखुभाई दलसानिया हमारे संगठन महामंत्री बेजलपुर में, श्रीमती आनंदीबेन पटेल बलसाड़ में, श्री आरसी फल्दू जामनगर में, जामनगर साउथ, श्री आई के जडेजा द्रागंद्रा में, श्री गोर्धन भाई झड़पिया बापूनगर में, श्री भार्गव भट्ट मंजालपुर में, मंजलपुर, श्री भरत सिंह परमार भरूच में, श्री केसी पटेल पाटन, श्री शब्द शरण भाई ब्रह्मभट्ट मोरबा हड़फ में, श्री भूपेंद्र सिंह चुड़ासमा धोलका, श्री प्रदीप सिंह जडेजा बटवा, श्री नरहरि अमीन मातर, कुछ केंद्र के नेता जो रहने वाले और हैं, पीयूष गोयल जी पोरबंदर, धर्मेंद्र प्रधान जी लिंबायत सूरत, पोरबंदर, धर्मेंद्र प्रधान जी लिंबायत सूरत में, सुश्री उमा भारती अकोटा बड़ोदरा सिटी, श्रीमती स्मृति ईरानी जूनागढ़, श्री ज्वेल राव नांदूड नर्मदा डिस्ट्रिक्ट, श्री पुरुषोत्तम भाई रूपाला लिंबड़ी, श्री मनसुख भाई मंडविया तलाला, श्री हरि भाई चौधरी दांता, श्री जसवंत सिंह भाभोर फतेहपुरा दाहोद डिस्ट्रिक्ट, श्री मनोज तिवारी एमपी दिल्ली स्टेट बीजेपी प्रेसिडेंट सूरत वेस्ट, श्री परेश भाई रावल राजकोट वेस्ट, कुछ बाकी सूची आपको दे देंगे, 182 की है, बाकी कुछ प्रदेश के नेता इनके भी कार्यक्रम लगे हैं, जो दूसरे प्रदेशों से आए हैं सीनियर नेता हैं, इनका भी कार्यक्रम हमने बना के दिया है, ऐसे 11 प्रमुख नेता हैं जो कार्यक्रम चुनाव के दृष्टि से व्यवस्था देख रहे हैं, ऐसे 182 की ये पूरी सूची है। इसके साथ साथ 26 और 27 में पार्टी ने पहले फेज की सभी 89 सीट पर किसी ना किसी केंद्र के प्रदेश के नेताओं के कार्यक्रम चुनावी सभा के रूप में हो, इसकी व्यवस्था की है, उसकी भी सूची मैं आपको दे दूंगा 26 और 27 में, जिससे हमारी सभी 89 सीट्स कवर होती। चुनाव के इस चुनावी कार्यक्रम में माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी 27 तारीख को, जैसा कि आपको पता है, 4 स्थान पर हैं और 29 को 4 स्थान पर हैं। इस प्रकार का ये अभी 29 तक का कार्यक्रम आपके समक्ष है, बीच बीच में जैसे जैसे कार्यक्रम होगा इन एडवांस,
दो दिन पहले से हम आपके सामने कार्यक्रम अब प्रेषित करेंगे। इस प्रकार ये कार्यक्रम है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। राहुल गांधी ने ट्वीट किया नरेंद्र मोदी जी को लिखते हुए कि हाफिज सईद से उन्होंने वो किया कि नरेंद्र भाई बात नहीं बनी, टेरर मास्टरमाइंड इज फ्री, प्रेसिडेंट ट्रंप जस्ट फीलिंग पार्क टेरिटरी फंडिंग फ्रॉम एलईडी और हद प्रोमोसी, मतलब जो हद वो करते हैं वो देखिये। अभी उनके जो राहुल गांधी जी के मीडिया प्लानर या स्क्रिप्ट राइटर हैं, वो ऐसा लगता है कि उनको चुनाव गुजरात के बाहर और दुनिया की बिसात पर लड़ना है। एक तरफ पाकिस्तान के प्रो पाकिस्तान के लोगों को वो सपोर्ट करते देखते हैं, दूसरी तरफ उनकी पार्टी और वो और उनके कार्यकर्ता देश की मान सम्मान स्वाभिमान पर चोट करते देखते हैं। कभी प्रधानमंत्री जी के को दो राष्ट्राध्यक्षों के साथ इनके ऑफिशियल युवा देश मैगजीन से देश को अपमान करने वाले, प्रधानमंत्री को अपमान करने वाले ट्वीट जारी करते हैं, तो दूसरी तरफ हाफिज सईद से जोड़कर दिखाते हैं। ये इनकी बचकानी मानसिकता है, इमेच्योरिटी है। अभी ऐसा है, गुजरात देश का हिस्सा है, गुजरात देश से बाहर नहीं है और प्रधानमंत्री जी अभी अभी तो दिल्ली में ही है। अभी 27 को प्रधानमंत्री जी एक दिन के लिए आएंगे और फिर अगले दिन अगर प्रधानमंत्री जी हैदराबाद में होंगे तो फिर देश कैसे चलेगा? ये सवाल मुझे लगता है कि वाजिब नहीं है। प्रधानमंत्री जी देश में है और देश सब व्यवस्थाओं से चलता है, साथ हमारे यहाँ देश चलाने की व्यवस्था साथ लेकर चलने की नहीं है। और जहां तक केंद्रीय मंत्रियों का सवाल है, तो अभी तक जो मैंने आपको नाम बताए हैं और आपकी जानकारी में अगर है तो 6-7 नाम केंद्र के मंत्रियों के आए हैं, तो इससे और वो भी एक दिन के लिए। चुनाव जब होता है, भारतीय जनता पार्टी किसी भी जगह के चुनाव को गंभीरता से लेती है, हर प्रदेश में ये बात कही जाती है कि मंत्रियों का समूह जा रहा है तो देश में व्यवस्थाएं चली नहीं क्या, ये बात कहने के लिए ही कही जाती है, क्योंकि हम गंभीरता से चुनाव लड़ते हैं, हमारे पास गैलेक्सी ऑफ लीडर्स हैं, लोगों के पास नेता नहीं है तो एक से ही काम चलाते हैं, हमारे पास हर जगह, इसीलिए हमने 182 की लिस्ट देने की हिम्मत करी है। उनके पास नेता नहीं है, उनके पास एक ही है। और मैं एक बात और कहता हूं साहब, जब से राहुल जी ने कमान संभाली है तब से एक, मैं दिल्ली के मीडिया में मेरी बात इसको बड़ा अच्छे से उन्होंने लिया कि पहले उन्होंने जन समर्थन खोया तभी हम सत्ता में हैं, संगठन खोया, कार्यकर्ता खोया, अब वो ये गुजरात में ये भी दिखा रहे हैं कि उन्होंने नेता भी अपने साइडलाइन कर दिए हैं, आयातित नेताओं से काम चला रहे हैं। इस प्रकार के लोगों के सामने गैलेक्सी ऑफ लीडर्स जाएंगे तो निश्चित रूप से लोग सवाल खड़े कर सकते हैं। जी हाँ, राजनाथ जी, सुषमा जी, इनके भी कार्यक्रम लगेंगे। इन नहीं नहीं 26 राजनाथ जी 26-27 व्यस्त हैं, उनके कार्यक्रम कई और हैं। और सुषमा जी इस समय क्योंकि स्वास्थ्य की दृष्टि से वो ओपन कार्यक्रम नहीं करती हैं, उनके हॉल के कारण। योगी जी 26 को रहेंगे। नहीं तो ये उनका खोखलापन है कि उनकी शक्ति है, ये उनसे पूछिए, ये उनका खोखलापन है कि उनकी शक्ति है। चुनाव में अगर उनके पास नेता नहीं है, उनके पास घूमने वाले लोग नहीं है, तो ये अब हम तो नहीं प्रोवाइड करेंगे। उन्होंने साथ में ये भी बोला कि हम ये नहीं कहेंगे कि उनको वोट दो, लेकिन हम आपके फ्रिज में भी झांकने नहीं जाएंगे कि क्या रखा, मतलब अखिलाफ की हत्याकांड।
नहीं, ये वो तो बौखला गए हैं जिस तरह से उसने, राज बब्बर ने जो बात करी है उत्तर प्रदेश में, वो यहाँ के लिए रेलेवेंट नहीं है। लेकिन वो किसके फ्रिज में कौन झांक रहा है, ये बात कर, ये चुनावी मुद्दा नहीं हो सकता। अभी तक उनके कार्यक्रम हमारे लगे नहीं है, जैसा जैसे आगे कार्यक्रम बनेंगे आपको अवगत कराएंगे। 89 का लिस्ट आपको पास आउट करने वाले हैं, मैं दे देता हूं। थैंक यू।